बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास जो कस्टमर ये लेके है ये है हिटाची का इसका मॉडल जो है ना, ये CVW 1600 मॉडल है। 1600 वाट यानी हाई पावर है। ये कालीन जो है उसको वॉश करने के लिए क्लीनर है, ठीक है। तो इसमें जो मसला था वो ऑन नहीं हो रहा था। यहाँ से जो केबल थी इसका प्रॉब्लम आ रहा था, ये केबल का। तो वो हमने मसला तो सॉल्व कर दिया है, लेकिन इसको डिसेबली करने का तरीका भी मैं आज आपको बताऊंगा कि इसे कैसे खोलना है, कहाँ कहाँ पे इसके पेच लगे हुए हैं और क्या तरीक़ाकार है इसके खोलने का। और सबसे पहले तो हम इसका ये आपको चेक करवाएंगे कि भाई ये इसमें जो कचरा वगैरह जमा होता है वो कैसे खोला जाता है। और ये इसका बटन है, यहाँ से आप पुश करना है, पुश करके इसको आहिस्ता से जो है ऊपर से उठा लेना है। ये इसके अंदर जो डस्ट वगैरह होती है ये यहाँ से आप बाहर निकाल के तो कर सकते हैं। ये तो अलग हो गया। अब हमारे पास ये है, तो इसे हमने अब खोलना है कि भाई इसके पेच स्क्रू कहाँ कहाँ पे लगे हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसे ओपन करेंगे। ये लीड को ऑन ऑफ करने वाला है बटन है, यहाँ से लीड अब अंदर जाएगी और बाहर आएगी, और ये इसका ऑन ऑफ स्विच है, ठीक है। और कहाँ ये कब सिस्टम है, यहाँ से हम इसके पहले इसको खोलेंगे। ये आ गया। ये इसका तरीका है इसका खोलने का। आप आराम से ये खोल सकते हैं, इसके नक्के वगैरह भी नहीं टूटेंगे, और आराम से, यानी आपको पता होना चाहिए भाई कहाँ पे इसका पेचकस का तड़ से ऊपर उठाना है। ये हो गया। अब इसके हम स्क्रू देखेंगे कि कहाँ पे लगे हुए हैं। इसमें ये है, यहाँ पे एक पेच लगा हुआ है, यहाँ से हम ओपन करेंगे। ये हो गया। एक इधर भी पेच लगा हुआ है, ये भी ओपन हो गया, और एक ये भी ओपन, ये भी, दोनों ओपन हो गए। और एक यहाँ पे पेच है, इससे हम ओपन करेंगे कि भाई ये ओपन हो जाएगा यहाँ से। ये हो गया। इसके अलावा देखना है कि कहाँ पे पेच है। हाँ, यहाँ पे भी, ये मुठ के नीचे भी दो पेच हैं, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। इसे भी हम ओपन करेंगे। ये खोल लिया हमने पेच। कोशिश किया करें कि तसल्ली से चेक किया करें, ताकि कहीं से कोई पेच ऐसा ना हो कि रह जाए, आप समझें कि कब्ज़ है, लेकिन जब आप पेचकस की तड़ से ऊपर उठाएंगे हो सकता है कि वो बॉडी क्रैक हो जाए, क्योंकि कंपनी की चीज़ बनी हुई है, हमने फिट किया है। तो इसी लिहाज से ये कितने पेच थे, ये यहाँ से भी हम इसको ऊपर ओपन कर लेते हैं। ये हो गया। और यहाँ पे भी ये तीसरा पेच है, ये भी ओके हो गया, ठीक हो गया। अब यहाँ पे जो है ना, इसका इतना ज़रूरत नहीं है कि ज़ोर लगाने की, इसको आराम से आप उठाएंगे तो इसे ऊपर आना चाहिए। ये देख रहे हैं, कंपनी ऐसे ही फिट करती है। ये पूरा आ गया, ये हो गया। और इसका ये डायनमो लगा हुआ है, ये इसका स्विच ऑन ऑफ है। यहाँ से आप ऊपर से आप पुश करेंगे, ऑन हो जाएगा, फिर आप करेंगे ऑफ़ हो जाएगा। और इसके अलावा इसका ये रूलर है जो हमने खोल के इसको रिपेयर किया है। तो मैं आपको दूसरा दिखा देता हूँ, जो हमने, हमारे पास पुराना है, जिसका हमने स्प्रिंग और इसका रूलर चेंज किया है ना, वो आपको दिखा देता हूँ। ये इसका स्प्रिंग सिस्टम है, ये यहाँ से टूट गया था और ये फारग हो गया। इसके दोबारा अगर आप यहीं रिपेयर करना चाहते हैं, अगर आपके पास पूरा सिस्टम बाकी है, हमारे यहाँ तो ये मतलब सऊदीया में तो ये चीज़ अवेलेबल मिल जाती है, पूरी पुरानी मिल जाती है, लगा देते हैं। लेकिन पाकिस्तान और दूसरे मुल्कों में ये है कि भाई अगर ये चीज़ अवेलेबल नहीं है तो यहाँ से आपने इसको टेढ़ा करना है, लेकिन ये टेढ़ा करते रहेंगे ये टूटता रहेगा। इसका हल ये है कि आपने टेढ़ा करने से पहले इसे हीट दें, हीट देने के बाद इसको टेढ़ा करें ताकि ये टूटे नहीं। ये हो गया। और ये आप देख रहे हैं, वो स्प्रिंग यहाँ पे लगता है। स्प्रिंग का काम है कि जब आप स्प्रिंग को टाइट कर देंगे और पुश के ज़रिए दबाएंगे तो ये जो लीड है ऑलरेडी इस क्लीनर के अंदर चली जाएगी। तो
यहाँ से ओपन करके अगर केबल में फॉल्ट आता है तो आपने क्या करना है, यहाँ से इसे आपने खोलना है। वो हमने फिट कर दिया अंदर, और यहाँ से भी आपने इसे खोल लेना है। ये खुल जाएगा। ये आपको तरीक़ाकार इसका बता रहा हूँ, वो तो हमने ओके कर दिया है। तो ये भी हम आपको समझा देते हैं कि कैसे इसे खोलना है। पीछे से इसको हाथ ज़रूर रखना है, उंगली इधर से रखनी है ताकि स्प्रिंग अपनी तट से बाहर ना निकल जाए। ये हो गया, ये आराम से आप उतार लें। ये देख रहे हैं आप केबल, अगर केबल यहाँ से अंदर से डैमेज हो जाएगी तो आपने कम अज़ कम फुट केबल पीछे से काट के फिर उसका ऐसा ही तरीका करना है, इसके अंदर डाल के ऐसे लगा के एक टांका यहाँ पे लगाना है और दूसरा यहाँ पे, ये यहाँ पे लग जाएगा। ये दोनों जब टांके लग जाएंगे तो फिर आपने उसको ऐसे ही मोड़ना है जैसे ये कंपनी ने ऐसे मोड़ के रखा है, फिर आपने ऐसे फोल्ड कर देना है। ये हो गया, आप देख रहे हैं आप। और ये इसका ऑटोमेटिक जो सिस्टम है, एक यहाँ पॉइंट टच होता है, एक यहाँ टच होता है, जिससे ये इसका सिस्टम चलता है। तो ये क्लियर हो गया। जो पुराने दोस्त हैं उनका शुक्रिया, जो नए आने वाले हैं हमारे इस वीडियो को आप देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि सब्सक्राइब करें और चैनल बेल आइकन पर भी आप क्लिक कर दें ताकि कोई भी मूवी मैं अपलोड करूं तो वो आपकी तरफ उसका नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है, तो अब हम इसको दोबारा फिट करेंगे। ये यानी इसकी रिपेयरिंग का भी मैंने आपको बता दिया है और साथ इसका डिसअसेंबलिंग यानी इसको खोलने का तरीका बता दिया है। हमारे कुछ ऐसे दोस्त हैं जो सामने पेच नज़र आता है उसे खोलते हैं, स्क्रू को खोलते हैं, और जो साइडों पे होता है, जैसे ये मैंने इसका ये यहाँ से ये सामने नज़र आ रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा है, लेकिन इसके नीचे दो जो पेच हैं वो नज़र नहीं आ रहे। वो जब आप उठाएंगे तो यहाँ पे जो है ना ये पेच, स्क्रू इंग्लिश में स्क्रू कहते हैं, और यहाँ पे जो लगे हुए पेच ये आपको नज़र आएंगे। यहाँ से आपने खोलना है। अगर ये आपको पता नहीं है तो फिर आप यहाँ से जब ज़ोर लगाएंगे तो ज़्यादा इसने टूटना ही है और कोई हल नहीं है। ये हो गया, क्योंकि इसका खोलने का तरीका इतना मुश्किल नहीं है, बड़ा आसान है। ये देखिए आप, ये इसका स्विच लगा हुआ है, ये ऑफ़ है, ये ऑन है। ठीक है, यहाँ पे आपने जब फिट करना है तो इजीली फिट होगा, कोई इसमें मेहनत की ज़रूरत नहीं है। ये भी देखिए आप, जो कंपनी का फिट है, डाई से बनी हुई चीज़ है बिल्कुल। ये हो गया, और यहाँ से हम इसे दोबारा फिट कर देंगे। ये हो गया, और यहाँ से जो है ये भी फिट हो गया। ये चारों पेच यहाँ पे भी लगने हैं, ये भी यहाँ पे लगते हैं। ये हो गया, एक पेच इसका यहाँ पे भी है, ये भी लग गया। अब इसका ये है, इसे बड़े एहतियात से आप खोला करें ताकि इसमें ये एक स्प्रिंग इधर भी है। नहीं, ये ऑन ऑफ है ना, इसके नीचे स्प्रिंग है बड़े वाले, इधर भी कोई बाहर निकल गया। अच्छा, चलो ठीक है। यहाँ से आपने बंद करना है इसे। ठीक है, ये पुश हो गया, ये ऑफ हो गए, ये ऑन हो गया, और ये भी हम यहाँ पे लगा देंगे। ये भी लग गया, और यहाँ से हम पेच अभी इसके जो पूरे हैं वो क्लियर कर देते हैं। ये भी अभी हम ऑन करके चेक करेंगे। ये हो गया, और ये कंपनी जो है ये हिटाची कंपनी का है।
इसका जो मॉडल नंबर है ये 1600 वाटेज है, SS220 है। ये 220 और 240 वोल्टेज तक है, और इसके जो साइकिल हैं, फ्रीक्वेंसी साइकिल जो होते हैं वो 50 से 60 साइकिल तक है। और इसका जो वाटेज है वो 1100 वाट से 1400 वाट तक, ये मैक्सिमम जो है इसका 1600 वाट है। तो ये मेड इन थाईलैंड का है, बहुत अच्छा है क्लीनर। इंशाल्लाह आपको ये मूवी पसंद आ गई। ओके, अल्लाह हाफिज़।